दो ओके okay.
परेशानी पर। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد وآل محمد وأجل فرجهم سلام تمام عزاداران امام مظلوم کو سلام علیکم میری طرف سے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے میں آپ سب کا خیر مقدم کرتی ہوں اور آپ سب کی خدمت میں امام مظلوم کی تعزیت پیش کرتی ہوں اور ہم سب کی طرف سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی عطرت بالخصوص اپنے آخری امام امام مہدی علیہ السلام کی خدمت میں ان کے جد امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی تعزیت پیش کرتی ہوں کہ ہماری تعزیت کو مولا قبول فرمائیے ہم آپ کے غم میں آپ کی پریشانی میں اور ہم آپ کی تکلیف میں آپ کے غم گسار اور آپ کے ساتھ ہیں عزیزان محترم جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آج 25 رجب ہے اور آج وہ تاریخ ہے جب امامت کا 7th باب اس دنیا سے رخصت ہو گیا جسے دنیا باب الحوائج کے نام سے جانتی تھی جس نے ایک سخت زندگی گزاری جس نے ایک پریشان کن زندگی گزاری لیکن اس کے باوجود یہ واضح کر دیا کہ جس انسان کے اندر جس کے اندر ترقی کی خواہش ہوتی ہے جس کے اندر خدمت دین کی خواہش ہوتی ہے پھر وہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے اور کوئی بھی قید و بند اسے روک نہیں سکتی ہے یقیناً ہمارے امام نے بھی اس قید و بند میں بھی اپنے تمام امور کو انجام دیا اور بتا دیا کہ ایک امام کو قید بھی کر دیا جائے تو امامت کو قید نہیں کیا جا سکتا ہے اور امام کی شان میں اگر کہوں کہ خورشید و فلک چکر کھاتے ہیں بہم برسوں خورشید و فلک چکر کھاتے ہیں بہم برسوں تب خاک کے پردے سے انسان نکلتا ہے تب خاک کے پردے سے انسان نکلتا ہے بس اسی ذکر کے ساتھ میں دعوت دوں گی اپنی چھوٹی بہن معصومہ حیدر کو کہ قرآن مجید کی تلاوت کے ذریعے سورہ ملک کی تلاوت کے ذریعے اس مقدس پروگرام کا آغاز کریں میں ان کو مدعو کرتی ہوں معصومہ حیدر صلوات بر محمد و آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو الذي ذو الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر وهو هسير فقد زينا بمصابيها وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فتتعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم من أهلكني الله ومن معي أو رحيمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وإليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم من أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم
माशाल्लाह माशाल्लाह, जजाकल्लाह, अल्लाह जजाए खैर अता फरमाए। और आपको न सिर्फ कुरान पढ़ने वालों में बल्कि समझने वालों में और उस पर अमल करने वालों में इंशाल्लाह शुमार करे, और सबको ये तौफीक अता करे कि हम सब कुरान की तिलावत भी करें, कुरान को समझे भी और उसके ऊपर अमल की सआदत भी हासिल करें इंशाल्लाह। और जैसा कि हम जानते हैं कि तिलावत कुरान करीम हमारी जिंदगी का एक अहम हिस्सा है, माह रजब मुबारक चल रहा है और हमसे जितना मुमकिन हो हमें कुरान मजीद की तिलावत करनी चाहिए, क्योंकि ये महीना खुदा का महीना है। इसके बाद माह शाबान आता है जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है, और उसके बाद माह रमज़ान करीम आता है जो कि हम बंदों का महीना है। तो हम जो माह रजब में बोएंगे वो इंशाल्लाह हम माह रमज़ान मुबारक में उसको काटने की सआदत और तौफीक इंशाल्लाह हासिल करेंगे। तो हमने भी अपने प्रोग्राम का आगाज इसीलिए माँ कुरान करीम से किया ताकि उसकी सआदतों और फजीलतों को हम हासिल कर सकें। अब प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए और मजलिस को आगे बढ़ाते हुए मैं अपनी बहन मोहतरमा अलीना जैदी साहिबा से दरख्वास्त करूंगी कि वो दुआए फरज हम सब की खिदमत में हम सब के लिए पेश करें। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। اللهم كل ولي قل حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزقا تمتعه فيها طويلا अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाले मुहम्मद वाजिल फरजहु। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाले मुहम्मद वाजिल फरजहु। अजीजान मोहतरम, ये दिन हम सब चाहने वालों के लिए, अहले बैत से मोहब्बत करने वालों के लिए इंतहाई सख्त दिन है, इसलिए कि हमारे मौला और हमारे आका इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम ने बहुत सख्त ज़िंदगी गुजारी। तकरीबन 14 साल आपने कैदोबंद को बर्दाश्त किया है और आपकी कैदोबंद इंतहाई सख्त थी। आपको जिस कैदखाने में कैद किया गया था वहाँ दिन की रोशनी नहीं होती थी, जहाँ से हवा का गुजर नहीं होता था, और आपके हालात इंतहाई सख्त पाए जाते हैं। तारीख में मिलता है कि इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की अक्सर जिंदगी जो है वो कैद में गुजरी है। आप इस अजीम जिम्मेदारी को हुस्ने खूबी से लेकिन आपने अंजाम दिया। अपने इमामत को आपने जैयद उलमा रावियान और मुहद्दिसीन की परवरिश और तरबियत की, जिन्होंने इन फलसफी अकायद और कलामी इन्हराफात का डट कर मुकाबला किया जो उस वक्त के दौर में सामने रूनुमा हो रहे थे। इसके अलावा उन्होंने फिकही और तशरीई गुमराहियों की भी इस्लाह की। इमाम अलैहिस्सलाम अगरचे कैद खाने में थे मगर उनके चाहने वालों ने और उनके दोस्तों ने मुस्तकिल आपसे राबिता कायम रखा। मुअर्रखीन ने लिखा है कि बाज़ उलमा और अस्हाब और शागिर्द आपसे जिंदान में पोशीदा तौर पर मुलाकात करते थे और आपसे जदीद मसाइल और मुश्किलात का हल मालूम करते थे। आपके जमाने इमामत की उन सियासी मुश्किलात के बावजूद हम देखते हैं कि आपने अपने वालिद इमाम सादिक अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद 35 साल दौरे इमामत में जो 20 साल की उम्र शरीफ से शुरू हुआ था अपनी शहादत तक मुसलसल उन अकायदी और नजरियाती हमलों का जवाब दिया है। यानी आपने पूरे वक्त अपने अपने वालिद के बाद इमामत की जिम्मेदारी को संभाल के रखा और अपनी जिम्मेदारियों को पूरा किया। और शायर ने इसको बहुत ही बेहतरीन अंदाज में फरमाया है कि मौला पे इंतहाए असीरी गुजर गई, मौला पे इंतहाए असीरी गुजर गई, जिंदा में जवानी और पीरी गुजर गई। यानी हमारे इमाम की जवानी और पीरी आप पर इतनी सख्त नजरबंदी रखी गई कि आपकी जवानी के दौर भी कैद खाने में गुजर गया। इसके साथ मैं अपनी बहन को जो हमसे गुड़गांव से जुड़ी हैं इंसिया हुसैनी साहिबा को दावत देती हूँ कि बारगाह मोहम्मद व आले मोहम्मद में सलाम के जरिए नजराने अकीदत पेश करें। सलवात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सलाम।
इमाम हुसैन काजिम अलैहिस्सलाम की शहादत की तारीफ में मैं उनके जद इमाम हुसैन और उनके खानवादे की मसायब इस सिलसिले में एक सलाम पेश करती हूँ पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत कहा उसे ने बढ़ कर उसे हाजिर है पुकारा दी ने मोहम्मद ने कोई नासिर है मेरी नाना की उम्मत मामला सुनी लबों से निकली मुसलसल मेरी दुआ सुनी ये वक्त ज़िबह कहा शे ऐ खुदा सुनी तू बख्श दे मेरे माबूद तू ही कादिर है पुकारा दी ने मोहम्मद ने कोई नासिर है वो एक दिन में 72 की लाश का लाना कसम खुदा की ये शफी का कलेजा पड़े हैं इतने मसाइब हुसैन पर तन्हा जिसे बता नहीं सकते ज़बान कासिर पुकारा दी ने मोहम्मद ने कोई नासिर लरस रहा था शहीदी हाथ पर लाशा खुदा गवाह है फिर भी किया है शुक्र खुदा ये कह के खून भरे कुर्ते में शेने दफन किया यही वो है आए शबीर है जो हाजिर है पुकारा दी ने मोहम्मद ने कोई नासिर है नहाए खाक पे है मौत के पसीने से हयात रूठ गई नौजवान के सीने से सेना ने जुल्म जो खेची सर के सीने से पुकार हुसैन साबिर है पुकारा दी ने मोहम्मद ने को नासिर है नबी के नूर नजर दिल के चैन का खून है अली ओ फातिमा के नूर ऐन का खून है यजीद छिप नहीं सकता हुसैन का खून है लहू की छी तेरी नास दीदे जाहिर है पुकारा दी ने मोहम्मद ने कोई नासिर है जिसे न मौत का डर था
वो जिंदगी बोली लगाए पहरे सुबह पर तो खामोशी बोली यजीद बज्म में हक बन के बेकसी बोली हुसैन पे थे जालिम यजीद फाजिद है ने मोहम्मद ने कोई नासिर कहा हुसैन ने बढ़ कर हुसैन हाजिर है सलावत अल्लाह اللهم صل على محمد وآل محمد جزاك الله بہت ہی پرسوز انداز میں آپ نے سلام پیش کیا خدا اس کوشش کو ہم سب سے انشاءاللہ قبول فرمائے اور ہمارے ان تمام ایفرٹس کو اور ہماری ان کوششوں کو خداوند کریم قبول فرمائے اور اہل بیت کی بارگاہ میں قبولیت کا شرف حاصل کریں عزیزان محترم 25 رجب آج ہم امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی تعزیت نہ صرف اہل بیت اطہار کو پیش کر رہے ہیں بلکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ کربلا کے میدان میں ایسی بیٹیاں نظر آتی ہیں جنہوں نے اپنے بابا کا ماتم کیا ایسی بہن نظر آتی ہے کہ جس نے اپنے بابا کا ماتم کیا یہاں پر بھی ایک ایسی بیٹی نظر آتی ہے جو معصومہ قم کے نام سے مشہور ہوئی جسے دنیا نے جانا اس بیٹی نے بھی اپنے بابا کا ماتم کیا گریا کیا روئی یقیناً اپنے بابا سے انتہائی دوری ہونے کے باوجود ظاہر سی بات ہے کہ جب مولا قید و بند کا شکار رہے تو اپنی اولادوں سے اپنے بچوں سے بھی ملنے کا انہیں موقع نہیں حاصل ہوتا تھا اسی کو شاعر نے بہت ہی بہترین انداز میں پیش کیا ہے کہ پدر کی لاش پر معصومہ قم کا یہ نوحہ ہے پدر کی لاش پر معصوم کا یہ نوحہ تھا میرے بابا تیری بیٹی کو تیرا ہی سہارا تھا میرے بابا تیرا ہی سہارا تھا خبر جب موت کی آئی مچا کوہرام یثرب خبر کی آئی مچا کوہرام یثرب میں ہر ایک پیرو جماں رویا کچھ ایسا ہی یہ صدمہ تھا ہر ایک پیرو جماں رویا کچھ ایسا ہی یہ صدمہ تھا اس ذکر کے ساتھ میں اپنی عزیز اپنی محترم اور بہت ہی نیک اور بہت ہی عظیم شخصیت اور ہماری پیاری بہن محترمہ ہنا دوسرا صاحبہ کو دعوت دوں گی کہ وہ سلام بارگاہ اہل بیت اطہار میں پیش کریں اور ساتھ ہی ساتھ دعا اور سورہ فاتحہ تمام مرحومین کے لیے آپ پڑھوائیں محترمہ ہنا دوسرا صاحبہ آپ سے درخواست ہے کہ آپ سلام پیش کریں بارگاہ اہل بیت میں سلوات بن محمد وآل محمد وعجل فرجهم اجمعین وآل محمد وعجل فرجهم مزدور کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے مزدور کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے بغداد کے قیدی پر زندان بھی روتا ہے بغداد کے قیدی پر زندان بھی روتا ہے اس درد نے تربت میں
सज्जाद को तड़पाया, जिंदा से निकल कर भी आजाद न हो पाया, जिंदा से निकल कर भी आजाद न हो पाया, है पहला जनाजा जो जंजीरों में जकड़ा है, मजदूर के कांधों पर काजिम का जनाजा है, जंजीरों को तकती है, शानों को हिलाती है, जंजीरों को तकती है, शानों को हिलाती है, एक हाथ है पहलू पर लगता है ये जहरा है, एक हाथ है पहलू पर लगता है ये जहरा है, मजदूर के कांधों पर काजिम का जनाजा है, हाय जर्रा भी लहू रो कर रुदाद सुनाते हैं, हर जर्रा लहू रो कर रुदाद सुनाते हैं, कदमों के निशान उसके जिंदा में बताते हैं, कदमों के निशान उसके जिंदा में बताते हैं, ये नजर के आलम में किस तरह से तड़पा है, मजदूर के कांधों पर काजिम का जनाजा है, बगदाद के कैदी पर जिंदान भी रोता है। सूरह फातिहा मौला के सदक़े में सारे मरहूमीन के लिए, कारवाने ज़ैनब और कारियाने कुरान ग्रुप और नोएडा एक्सप्रेसवे के सारे मरहूमीन के लिए, और बेशक हम हदिया करें सूरह फातिहा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم پروردگارا اس سورہ فاتحہ کا ثواب جو ہر دم معصومین کو ہدیہ کیا خصوصاً مولائے کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو امام جعفر صادق علیہ السلام کو اور خصوصاً امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو جن کی شہادت ہے کہ ان کے صدقے میں پروردگارا اس سورہ فاتحہ سورہ ملک کو قبول فرمائے وہ سلام اس گریہ ان آنسوؤں کو قبول فرمائے اور پروردگارا اور ان کے صدقے میں شہدائے کربلا کو ہدیہ کرے اور ان کے صدقے میں شہیدان کربلا شہیدان راہ خدا کو اس سورہ فاتحہ سورہ ملک کا ثواب ہدیہ ہو اور اے پروردگارا ہمارے سارے قاریان قرآن گروپ کے جو قرآن ختم ہوا ہے اس کو بھی ہدیہ کرتے ہیں اور کاروان زینب گروپ کے سبھی ممبران اور ممبرز کی طرف سے ان کے سارے مرحومین کو ہدیہ کرتے ہیں اور نوئیڈا ایکسپریس وے کے سارے ممبرز کے مرحومین کو ہدیہ کرتے ہیں اور سارے مومنین و مومنات کے مرحومین کو خاص طور سے علماء دین کو عالماء کو اور جو لوگ جتنے مرحومین ہیں سب کو ہدیہ کرتے ہیں اس کا ثواب پروردگارہ ان کی مغفرت فرمانا پروردگارہ ان کے درجات کو بلند فرمانا پروردگارہ ان کی قبروں پہ اپنی رحمتوں کی بارش کرنا پروردگارہ ان کی قبروں کو وسیع کرنا ان کے اس کو نورانی کرنا پروردگارہ اس سورہ ملک کی تلاوت کے صدقے میں جس نے تلاوت کی اس کے اوپر تو اپنی رحمت رکھ اس بچی کے ماں باپ کے اوپر اپنی رحمتیں کی بارش کر پروردگارہ اور جتنے لوگ اس میں شریک ہیں پروردگارہ ان سب کو اپنی رحمت اس طرح سے اپنی رحمتوں میں لپیٹ لے پروردگار اس کائنات کو کہ اس وبا کو ختم کر دے اور ہم سب کو وہ توفیق عطا کر ہم سب کو وہ قوت عطا کر پروردگارہ کہ ہم پھر سے آزادانہ طور پر فرش عزائے اہل بیت بچھا سکے اور رسول اکرم کی خدمت میں شہزادی کونین کی خدمت میں ان کے فرزندوں کا پرسا پیش کر سکیں یا رب العزت اس چھوٹی سی کوشش کو اس فرش عزا کو قبول فرمانا اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم جزاک اللہ بہت بہترین بہت ہی پردرد کلام اور ساتھ ہی ساتھ اتنی بہترین دعائیں خداوند کریم ان دعاؤں کو قبول فرمائے اور انشاءاللہ
तमाम मरहूमीन जिनके लिए सूरह फातिहा पढ़ा किया है, और इसके अलावा दुनिया में जहाँ जहाँ अहले बैत के चाहने वाले हैं, खुदावंद करीम उन सब के गुनाहाने कबीरा और सगीरा को बख्श दे, उनके दराजात को बुलंद कर दे, और इस माह रजब के सदक़े में हम सबको हिदायत अता फरमाए, ताकि हमारी ज़िंदगी एक कामयाब ज़िंदगी हो, और जब हम इस दुनिया से रुख्सत हों तो हम बख्शे हुए इस दुनिया से जाएँ, हमारे ज़िम्मे कोई गुनाह, कोई गलती, कोई मिस्टेक मौजूद ना हो। सलवात बर मोहम्मद मज़लूम, जैसा कि आपने मसायब में भी सुना अभी सलाम में कि हमारे इमाम मज़लूम वो मज़लूम इमाम हैं कि जिनको हालत कैद में शहादत हासिल हुई, और उसके बाद आपके जनाजे को भी बगदाद के पुल पे रख दिया गया जिसमें हथकड़ियाँ भी मौजूद थीं, बेड़ियाँ भी मौजूद थीं, और ये कहा जा रहा था कि एक राफजियों का इमाम इस दुनिया से चला गया है। हम सब अहले बैत के चाहने वाले इकट्ठा हुए, हमारे इमाम मज़लूम, हमारे एक इमाम मासूम का इरशाद है कि तुम हमारे चाहने वाले हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स हो, हमारे नुमाइंदे हो, लोग तुम्हारे जरिए हमको पहचानेंगे। हमारे हाथ में ये अब तौफीक है, ये सआदत है कि हम अपने इमाम का, अपने अहले बैत का रिप्रेजेंटेटिव बनके दुनिया को दिखाएं। अगर दुनिया उन्हें राफजियों का इमाम कहती तो हम सच्चे बनकर दिखाएं कि हम कितने सच्चे और हमारा इमाम कितना सच्चा था और कितना हक के ऊपर था। इसी जिक्र के साथ मैं अपनी बहन जो कि यकीनन मैं कह सकती हूँ कि इस्लाम का एक अच्छा रिप्रेजेंटेटिव बनकर और दीन इस्लाम को सही मानों में रिप्रेजेंट करते हुए आगे बढ़ रही हैं, एक नमूने अमल हैं आज की जनरेशन की लड़कियों के लिए। हमारी बहन मोहतरमा ज़ोया बर्नी साहिबा जो आज हमें खिताब करेंगी और हमें मजलिस हमें अपने जिक्र के ज़रिए मुस्तफीद फरमाएंगी। आपका हल्का सा खाका ये है कि आप एक यंग डेंटिस्ट हैं और साथ ही साथ आप खिताबत भी करती हैं और अहले बैत के जिक्र से भी हमें मुस्तफीद फरमाती हैं। ये हमारे जनरेशन की और आज की लड़कियों के लिए सबके लिए बहुत बड़ा एक रोल मॉडल बन के सामने आ रही है कि दीन पर अमल करते हुए, दीन पर चलते हुए किस तरीके से हम दुनिया में भी कामयाब हो सकते हैं और आखिरत की कामयाबी की भी गारंटी को कुछ हद तक हम हासिल कर सकते हैं। तो मैं बगैर वक्त ज़ाया किए अब अपनी बहन ज़ोया बर्नी साहिबा को बुलाऊंगी कि वो आए और फजाइल व मसाइब अहले बैत के जरिए हमें मुस्तफीद फरमाए। सलवात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। शुक्रिया आसमा आपा, इस तारुफ की हकदार नहीं हूँ, इन तारीफों की हकदार नहीं हूँ, आप लोगों की मोहब्बत है। और आज क्योंकि इमाम की शहादत की तारीख है, उनको उनके उनका जिक्र करना और उनकी याद को ताज़ा करना हमारी जिम्मेदारी है। और एक सूरह फातिहा का सहारा दीजिए, इंशाल्लाह फिर मजलिस का आगाज करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال الله تعالى وتبارك في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صلوات پر محمد وآل محمد پر اللهم صل على محمد وآل محمد عزیزان محترم السلام علیکم وعلیکم السلام میں نے آپ کی خدمت میں جس آیہ کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے وہ بہت ہی مشہور و معروف آیت ہے، آیت کا ایک جز ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام،
कि और बहुत ही मशहूर और मारूफ बच्चों के सामने भी अगर ये आयत पढ़ी जाए तो उन्हें इसका मानी पता होंगे, बहुत ही बेसिक जो हमारे दीन के लिए, हमारे दीन को बताती है कि इसका एसेंस क्या है। इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नजदीक बेहतरीन दीन इस्लाम है। यानी कि अब अल्लाह के नजदीक बेहतरीन दीन, अब यहाँ दीन के क्या मानी हुए? सबसे इम्पोर्टेंट वर्ड तो इस आयत में दीन का हुआ। तो मोहतरम सामईन, दीन से अगर अरबी लुगत में देखा जाए तो दीन के कई सारे मानी हैं, बहुत सारे मानी हैं। और इस आयत में जिस कॉन्टेक्स्ट में कहा जा रहा है, इसका मतलब है वे ऑफ लाइफ, जिंदगी गुजारने का जो तरीका है, अल्लाह के नजदीक बेहतरीन दीन इस्लाम है, बेहतरीन वे ऑफ लाइफ इस्लाम है। बहुत सारे तरीके हैं, उसमें बेहतरीन इस्लाम है अल्लाह के नजदीक। अब मोमिनात, जब इस्लाम, ये खुद अल्लाह ताला ये कह रहा है कि बेहतरीन मैंने इस्लाम को बनाकर भेजा तमाम वेज ऑफ लाइफ में, तो कुछ ना कुछ इसमें ऐसी डेप्थ है, वो मसलहत है। तो जब इंसान गौर व फिक्र करता है, तफक्कुर तदब्बुर करता है, वो तभी उस रीजनिंग को और उस लॉजिक को समझ सकता है। छोटा सा एक फैक्ट है कुरान मजीद के मुताल्लिक कि अल्लाह ने 756 प्लस, शायद 56 तो हैं या शायद उससे जायद भी हैं, इतनी आयतें लिखी हैं उन लोगों के लिए कि अल्लाह उनसे खुश है, उनसे राजी है जो अल्लाह की खिलकत में गौर व फिक्र करते हैं। और आज हम जिनकी शहादत मना रहे हैं, आज हम जिनकी शहादत की याद ताजा कर रहे हैं, इमाम खुद कहते हैं हिशाम से जो उनके साथी हुआ करते थे, ए हिशाम खबरदार हो जाओ कि अल्लाह उनसे राजी है जो उसकी खिलकत में गौर व फिक्र करते हैं, तदब्बुर और तफक्कुर करते हैं, और अल्लाह उनसे खुश है और खुदा उनसे राजी है। लिहाजा मोमिनात, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं कि जब अल्लाह ने वे ऑफ लाइफ बनाकर भेजा तो अल्लाह ने कुछ चीजें वाजिबात कर दी, कुछ मुस्तहबात, कुछ मकरूह और कुछ मुबाह चीजें, के मुबाह यानी जिनसे करने ना करने से ना कोई सवाब है ना आजाब है, मकरूह जिससे अल्लाह नाखुश होता है, मना है हराम है यानी अल्लाह को नापसंद है हर हालत में, और वाजिब यानी हर हाल में बंदे को उसे अदा करना है। चंद चीजें, नमाज की बात की जाए तो इंसान की अक्ल को, जो मुसलमान है जिसे खुदा की जात पर यकीन है, खुदा की वहदानियत पर यकीन है, उसे इतना तसव्वुर करना चाहिए कि ऐसे क्या फवाइद इस नमाज में मौजूद हैं कि मेरा खुदा मुझसे नहीं चाहता कि दिन में 5 बार से कम मैं उसके सामने खड़ी हूं। यानी अल्लाह चाहता है हर हाल में, वाजिब कर दिया कि ए मेरे बंदे तुम मेरे सामने आ जाओ। और चंद चीजें वाजिबात में, रोजा अल्लाह ने वाजिब कर दिया, अल्लाह पसंद ही नहीं करता कि रमजान के महीने में सूरज के निकलने से चंद मिनट पहले, जब फज्र की अजान से मगरिब की अजान तक मेरे बंदे कुछ खाए या पिए। तो मोमिनात, नमाज के फवाइद पर तो मैं स्पेशली साइंटिफिक बेनिफिट्स पे तो मैं कई बार जिक्र कर चुकी हूँ। आज मैं चाह रही थी कि किस तरह रोजा हमारे लिए, क्योंकि रमजान करीब है, तो किस तरह इस स्कूल ऑफ अहलुल बैत अलैहिस्सलाम से हमें क्या फवाइद पता चलते हैं कि फास्टिंग इंसान को किस तरह रेजुविनेट करती है या एक बेहतर इंसान बनाती है। तो मोमिनात, एक सलवात का सहारा दीजिए, आगे बढ़ते हैं। मोमिनात, जैसे एक इंसान को कई बार आपने देखा होगा कि इंसान, ये अक्सर कई बार मुसलमान भी ये कंप्लेन करते नजर आते हैं कि अल्लाह ने हम पर पानी तक हराम कर, अल्लाह को पसंद नहीं है कि रोजे की हालत में। और कई बार ये डाउट्स भी पूछे जाते हैं कि
पानी तो हाइड्रेशन के लिए जरूरी है, अल्लाह भले ही खाने को हमें हमसे रोक देता लेकिन पानी को क्यों रोका है, और क्यों इतना सख्त है रोजा कि 16 या 17 घंटे हम पर वाजिब है, चाहे धूप हो गर्मी हो हम पर वाजिब कर दिया कि हम भूखे और प्यासे रहें। तो मोमिनात आपको बता दूं, रमजान इज अ वंडर, इट इज अ मिरेकल एंड इट वर्क्स एज अ वंडर ड्रग फॉर योर बॉडी। आप तमाम महीनों के नाम अगर उर्दू के नाम कंप्लीशन में देखेंगे तो आपको पता चलेगा, जैसे मुहर्रम अल हराम, सफर अल मुजफ्फर, रमजान अल मुबारक, तो इसमें वो बरकत है, अल्लाह ने इसे नाम ही दिया है शहर रमजान अल मुबारक। तो क्योंकि वी हैव रमजान कमिंग अप, इसीलिए मैं चाहती हूँ कि इसके ऊपर थोड़ी रोशनी डालूं, किस तरह ये 30 डे की जो साइकिल अल्लाह ने हमें देकर भेजा है, जो वाजिब कर दिया, किस तरह इंसान उससे फायदा हासिल कर सकता है, मुस्तफीद हो सकता है। मोमिनात, तो इंसान की एक बॉडी है, इंसान अपने ऊपर खाकर जब ओवर ईट कर लेता है, एक्सेसिव खाने का, गजा लेने का जब आदि हो जाता है, तो यकीन जानिए वो इंसान अपने ऊपर जुल्म कर रहा होता है। जब जिस चीज को, एक सिस्टम को, एक पर्टिकुलर गिजा की जरूरत है, उससे ज्यादा लोड जब उस सिस्टम पे डाल दिया जाता है तो वो उस पर जुल्म है। आपने देखा होगा कि एक छोटा बच्चा, मासूम बच्चा, और एक जानवर जिसमें अक्ल नहीं है, दोनों में अक्ल नहीं है, कभी भी ओवर ईटिंग नहीं करते हैं। ये हम जैसे समझदार लोग हैं जो ओवर ईट करके, ज्यादा खा पीकर अपने ऊपर जुल्म कर रहे होते हैं। तो जो इंसान के बॉडी में जो सिस्टम चल रहा होता है, अल्लाह ने इस महीने को बीच में लाकर बॉडी को एक क्लेंजिंग मोड में डाल देता है। अल्लाह इसकी दिफा क्या है, कोई कहे क्यों कैसे 11 महीने खाओ और एक महीने रोजा रख के आप क्लेंज हो जाएंगे, तो इसका जवाब है हाँ। कि आपने मसलन, आपने एक नई गाड़ी ली है, आप उसकी सर्विस हर दिन तो नहीं कराते हैं, लेकिन आप उसको मेंटेनेंस के लिए वक्त एक दायरे के बाद उसकी सर्विस के लिए ले जाते हैं। अगर आप सर्विस नहीं कराएंगे वो तब भी चलेगी, लेकिन वो कुछ अरसा चलेगी। जब आप उसकी मेंटेनेंस के बारे में ख्याल रखेंगे तो उसकी लाइफ बढ़ जाएगी, उसकी स्पैन बढ़ जाएगा जिंदगी का, वो गाड़ी बेहतर चलेगी। लिहाजा मोमिनात, अब आपने एक महीना शुरू किया, डे वन आपने ये ऑब्जर्व किया होगा, नहीं किया तो अब करिएगा, कि डे वन आपको बहुत रूखा फीका महसूस होता है और एक परसेप्शन होता है फ्यूचर का कि अभी तो एक महीने रोजे रखने हैं, एक उदासी, एक सेंस ऑफ ड्राइनेस होता है आपके अंदर। लेकिन पहला रोजा कई मर्तबा मुश्किल नहीं गुजरता है, जब दूसरा दिन आता है तो आप पर वो रोजा पहले दिन से ज्यादा सख्त गुजरता है, तीसरा थोड़ा आसान, और फिर इंसान को साइकिल की आदत हो जाती है, क्योंकि हमारा माइंड और हमारी बॉडी उस चीज से अडेप्ट हो जाती है और उस चीज के साइकिल में फिट बैठने की कोशिश करने लगती है। अब होता क्या है, बॉडी फास्टिंग स्टेट में जाती है तो इससे क्या मुराद है? मोमिनात, इसके इतने सारे बेनिफिट्स हैं कि ना सिर्फ हेल्थ, वेट मेंटेनेंस, मूड मेंटेनेंस, बल्कि लोगों की डायबिटीज और कैंसर जैसी बीमारियां फास्टिंग से ट्रीट हुई हैं। लोगों को बस ये बता दिया गया, परहेज कीजिए और लॉन्ग टर्म फास्टिंग आप कीजिए, यानी कम हर दो दिन पे एक रोजा रख लिया, या फिर आप फास्टिंग कीजिए, खाली भूखा रहना, स्पैन कुछ घंटे, 15 या 16 घंटे की फास्टिंग कीजिए। तो अब जब दिन में 8 घंटे आप खा या पी रहे हैं, 16 घंटे भूखे रह भी लिए, तो क्या फर्क पड़ेगा, बॉडी पे क्या असरात आएंगे? तो मोमिनात, उसका जवाब यही है
और रोजे में ध्यान रखिए, अल्लाह जो है चाहता है कि हम पानी तक ना पिए, तो उसका एक रीजन है कि पानी तक अलाउड नहीं है। मोमिनात, इट इज वेरी ब्यूटीफुल, आपको अल्लाह की खिलकत समझ में आएगी जब आप बायोलॉजी और केमिस्ट्री पढ़ेंगे कि बॉडी जैसे ही कैलोरी डेफिसिट में जाती है, यानी बॉडी में कैलोरी इनटेक कम हुआ, 3 या 4 घंटे के बाद वो खाना डाइजेस्ट हो जाता है जो आपने सहरी में खाया हो या 3-4 घंटे पहले खाया हो। उसके बाद आपकी बॉडी के पास ग्लूकोज और इंसुलिन बन चुके हैं, लेकिन आप बॉडी के पास अपनी एनर्जी इसके अलावा और कुछ नहीं है। बॉडी अपने सेल्स से ही जो ग्लूकोज बन चुका है 10 या 12 घंटे तक उसी को इस्तेमाल करती है। 10 या 12 घंटे की फास्टिंग कोई बड़ी बात नहीं है, वो अमूमन हम रात में जब सोते भी हैं तब भी हो जाया करती है। लेकिन उसके बाद जब बॉडी के पास कोई और सोर्स नहीं बचता है तो बॉडी ऑटोफजी के फेज में चली जाती है। ये एक बहुत ही प्यारा, बहुत ही अच्छा टर्म है, स्पेशली बच्चे अगर मजलिस सुन रहे हैं तो वो इसको नोट डाउन करें। ऑटो मतलब होता है सेल्फ, खुद, और फैजी मतलब होता है ब्रेक करना, यानी डिस्ट्रॉय करना। अब सेल्फ को ब्रेक कर रहे हैं, यानी कि बॉडी खुद अपने अंदर मौजूद टॉक्सिन्स को और खराब सेल्स को मार रही होती है और उनका ब्रेक डाउन कर रही होती है। यानी कि जो सेल्स, जो टॉक्सिन, जो डेड स्किन जो हमारे हाथों पर है, जो हमारे स्किन पर है, जो हमारे सिस्टम में अंदर भी है, वो सब पे बॉडी अब काम करना शुरू कर देती है। कितनी ऐसी चीजें हैं जो बॉडी में, आपने देखा होगा कि कई लोगों के बारे में आप सुनते हैं कि पतले दुबले तो हैं, हेल्थ तो सही नजर आती है, लेकिन न जाने क्यों उन्हें इतनी बीमारियां लगी रहती हैं। कभी पेट खराब रहता है, कभी कोई और प्रॉब्लम आ जाती है, क्योंकि इंसान अपने आप को जो अंदर चल रहा है उसको समझ नहीं पाता है। तो मोमिनात, जो टॉक्सिन्स, लिहाजा 12 या 13 घंटे के बाद बॉडी अपनी ग्लूकोज को इस्तेमाल करती है, उसके बाद 4 या 5 घंटे बॉडी अपने ही आप को सेल्फ डिस्ट्रक्टिव, लेकिन डिस्ट्रक्टिव से मतलब है वो सेल्स जो खराब हैं, टॉक्सिन्स हैं, उनको खत्म करने में और नए सेल्स, बेहतर सेल्स को बनाने में लग जाती है, शुरू हो जाती है। लिहाजा एक तरह से आपकी पूरी बॉडी का रेजुबिनेशन हो रहा होता है, आपकी बॉडी को ताजगी मिल रही होती है। सलवात पढ़िए, आगे करते हैं। मोमिनात, 16 या 17 घंटे का मार्क क्रॉस करते ही बॉडी 24 घंटे तक इसी फेज में रहती है, और फिर उसके बाद हमारी बॉडी कीटोसिस के फेज में चली जाती है, जहां बॉडी कीटोन्स प्रोड्यूस करने लगती है। और ये प्रोसेस लगभग और भी अगर खींच दिया जाए तो इसके और भी ज्यादा फवायद हैं, और इसीलिए इमामत ने या नबूवत ने जो लाइफस्टाइल गुजारा है वो एक फास्टेड लाइफस्टाइल गुजारा है, यानी कि रोजे इतने रखे हैं कि इमामत ने या नबूवत ने उनके चेहरे पे, उनकी शक्लों पे, उनके जिस्म पे नुमाया होता था कि वो कितने भूख को पसंद करते थे। आप ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ेंगे, इमाम जो फरमाते हैं हमारे नबी के बारे में, नबी ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में, कि द रॉक वॉज हिज पिलो एंड हंगर वॉज हिज स्टू, यानी जमीन पर सोया करते थे और भूख ही उनका खाना हुआ करता था। वो इतने भूखे रहा करते थे, और क्योंकि ये बॉडी के लिए बेहतरीन गजा है कि दिन में कई घंटे इंसान भूखा रहे। आपने देखा होगा पहले जमाने के लोग दिन में सिर्फ एक वक्त खाना मैसर हो गया, पेट भर के खा लिया पूरे दिन, फिर और सामान फिक्र ही नहीं है खाने पीने की। लेकिन आजकल फूड को ग्लैमराइज कर दिया गया है, यानी खाने को हर चीज में
हम ग्लैमर उससे रिलेट करते हैं, हर चीज में हम अपने आप को ज्यादा शेयर कर लेते हैं, जो कि अपने ऊपर जुल्म है। अब ऑटोफजी जो टर्म है, बच्चे अगर मजलिस में सुन रहे हैं, ऑनलाइन मजलिस में पता नहीं चलता है, तो बच्चे इस टर्म को नोट करें। और सुबह से शाम तक जो रोजे रखने की तरतीब है, आपको अल्लाह ने जो ये पैटर्न बनाकर आपको आसानी से दे दिया, आप देखिए यूट्यूब पर जाकर देखिए, लोग ये प्लान्स बना रहे हैं, उनके पास एक सिस्टम नहीं है। अल्लाह ने जो ये हमें रमजानुल मुबारक दिया है, ये एक बेहतरीन तरीका है अपने सिस्टम को रेजुविनेट करने का, इम्प्रूव करने का। सो इंशाल्लाह दिस रमजान आपको ऐसा महसूस होना चाहिए कि आप एक मिशन पर हैं। पहली रमजानुल मुबारक को आपको ये खुद महसूस होना चाहिए कि आप भूखे और प्यासे नहीं रह रहे हैं, अपने ऊपर अपनी नाताश्ती पर तरस नहीं खाना है, आप एक मिशन पे निकल रहे हैं जिससे आप अपनी बॉडी को बेहतर बनाते हैं, ज्यादा ताकतवर बनाते हैं। हत्ता कि कैंसर और डायबिटीज जैसी बीमारियां फास्टिंग रिवर्स कर रही है। मोमिनात, इसकी एक और छोटी सी दलील इमाम के जिंदगी के वाकये से मिलती है, बहुत ही इंटरेस्टिंग वाकया, कि इमाम ने के सामने दो खवातीन आती हैं जो एक बच्चे पर क्लेम करती हैं कि इमाम ये मेरा बच्चा है। इमाम कहते हैं कि हजरत उमर के पास पहुंचती हैं और कहती हैं कि फैसला कीजिए कि किसका बच्चा है। हजरत उमर मौला इमाम अलैहिस्सलाम के पास लाते हैं कि ए अली, ये फैसला तो आप कीजिए, मुझसे नहीं हो सकता है। इमाम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि दोनों माओं का दूध देखो, दोनों की यहाँ नई विलादत हुई थी और बेटे को ये क्लेम कर रही थी कि बेटा मेरा है। इमाम कहते हैं दोनों माओं का दूध लेकर आओ मेरे पास और मैं उसको वजन करके फिर तुम्हें बताता हूँ कि किसने बेटे को जन्म दिया है। इमाम ने जब दूध मंगाया, जिस दूध का वजन ज्यादा था, क्वांटिटी सेम थी लेकिन डेंसिटी जिसकी ज्यादा थी, इमाम कहते हैं कि फला माँ ने बेटे को जन्म दिया है, ये बेटे की माँ है। सबने पूछा, ए इमाम, आप ये कैसे कह सकते हैं, ये फैसला हमें समझ में नहीं आया। इमाम कहते हैं, क्या तुमने सूरह बकरा की आयत नहीं पढ़ी कि अल्लाह कि वो परवरदिगार किसी भी पर उससे ज्यादा जुल्म नहीं करता है जितना वो बर्दाश्त करने के काबिल हो, उससे ज्यादा जुल्म नहीं करता है। अब जो बेटे की माँ थी उसके दूध में, इमाम फरमाते हैं उसका दूध ज्यादा गाढ़ा था, डेंसिटी उसकी ज्यादा थी, क्योंकि उसकी गजा में मकदार जो प्रोटीन है, जो न्यूट्रिएंट्स हैं, वो ज्यादा है बनिस्बत उस माँ के जिसने बेटी को जन्म दिया है। लोगों ने ये फैसला एक्सेप्ट कर लिया। आप यकीन नहीं करेंगे, 2010 तक इस पर कोई रिसर्च नहीं हुई थी। 2010 में एक फेमस यूनिवर्सिटी जिसका नाम मेरे जहन से निकल रहा है, वेस्ट में एक रिसर्च हुई कि जिसमें दोनों को, दोनों तरह के मदर्स मिल्क, जो जिसने बेटी को जन्म दिया, मदर्स मिल्क जिसने बेटे को जन्म दिया, उनको प्रोटीन इनटेक को मेजर किया गया कि किसमें ज्यादा है। हैरानी की बात है कि जिसने बेटी को जन्म दिया था उसके दूध में प्रोटीन इनटेक कम था, न्यूट्रिएंट्स सारे कम थे, और जिसने बेटे को जन्म दिया था वो ज्यादा थे। अब रीजन समझिए क्यों। क्योंकि एक लड़के को स्ट्रेंथ, स्टैमिना, फिजिकल स्ट्रेंथ की ज्यादा जरूरत होती है। अल्लाह ने मर्द को फिजिकली औरत से ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनाकर भेजा है, उसके रीजंस हैं, क्योंकि उन्हें बाहर की दुनिया को हैंडल करना है, उन्हें बाहर जाकर काम करना है, सामान उठाना है, लोगों से बातचीत करनी, उनका मसल वेट ज्यादा होता है, इसीलिए दूध में प्रोटीन और सारे न्यूट्रिएंट ज्यादा थे और बेटी के दूध में कम थे। अब अगर बेटी का दूध बेटे को पिला दिया जाए वो उस पर जुल्म होगा, बेटे का दूध बेटी को पिला दिया जाए वो उस पर भी जुल्म होगा।
अब आप सोचेंगे कि बेटी को पिलाया जाए तो जुल्म क्यों, हम तो ज्यादा गजा ही दे रहे हैं। नहीं मोमिनात, क्योंकि उसकी नाजुक, उसका जो सिस्टम है, उसकी जो जिल्द है, वो इतनी कमजोर है कि अगर हम उसे ज्यादा गजा दे देंगे तो वो बच्चे को डाइजेस्टिव इश्यूज कर देगा। आप किसी भी पीडियाट्रिशियन से पूछिए ये सवाल, वो आपको यही बताएंगे। और आपने खुद ये ऑब्जर्व किया होगा कि अगर छोटे बच्चे को ओवर फीड कर दीजिए तो बच्चा फौरन उल्टी कर देता है, वो फौरन उस खाने को निकाल देता है, क्योंकि उसका सिस्टम इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है कि उसे बर्दाश्त कर सके। तो हम जो बड़े हैं, जो समझदार हैं, हम क्यों अपने सिस्टम पर ये जुल्म करते हैं कि हम रिक्वायर्ड डाइट से ज्यादा खाते हैं और हम इस चीज को अभी तदब्बुर नहीं करते हैं। अल्लाह तदब्बुर करने वालों को पसंद करता है। तो रमजान उल मुबारक हमारे लिए तोहफा है, एक बाबरकत महीना है जिसकी बरकतें रजब से ही शुरू हो गई थी। अब तो 25 रजब आ चुकी है, रजब इज ऑलमोस्ट ओवर। अब इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे। और मोमिनात, एक छोटी सी बात फिर इमाम की लाइफ के बारे में डिस्कस करना चाहूंगी। इमाम खुमैनी ने 16 पॉइंट्स टू सेल्फ परफेक्शन बताए हैं, उसमें भी इमाम चाहते हैं कि आप 2 दिन रोजे रखें। इमाम खुमैनी जो अपने वक्त के रहबर रह चुके हैं, वो 16 पॉइंट्स टू सेल्फ परफेक्शन बताकर गए हैं, जिसमें बहुत सारे पॉइंट्स हैं, मैं इस पर पढ़ चुकी हूँ, गुफ्तगू कर चुकी हूँ। उसमें एक पॉइंट है, ट्राई टू फास्ट ऑन मंडेज एंड थर्सडेज। जो वक्त के रहबर रह चुके हैं वो आपसे कह रहे हैं ट्राई टू फास्ट ऑन मंडेज एंड थर्सडेज, यानी कम से कम हफ्ते में 2 दिन, ताकि हफ्ते भर जो इंसान खाता है पीता है, आप 1 दिन रोजा रख लीजिए, वो सिस्टम पूरा क्लेंज हो जाएगा, टॉक्सिन्स मर जाएंगे और ओवरऑल जो कमाल बॉडी में अंदर हो रहा है इंसुलिन को लेकर, वो सब बेहतर हो जाएगा। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। और इसी से ना सिर्फ ये बल्कि कई हॉर्मोन्स भी पैदा होते हैं, जैसे रिलीज होते हैं ज्यादा, जैसे सेरोटोनिन, डोपामाइन, इन सब की तादाद भी बढ़ती है और ये सब फील गुड हॉर्मोन्स होते हैं, यानी जिससे इंसान का मूड बेहतर होता है, स्पेशली खास तौर से मेंटल हेल्थ बेहतर हो जाती है और डिप्रेशन में नहीं जाता इंसान, जो आजकल बहुत कॉमन बीमारी है। मुझे मेंटल हेल्थ इशू की अगर बात की जाए मोमिनात, तो इमाम मूसे काजिम अलैहिस्सलाम का एक जुमला याद आता है कि इमाम फरमाते हैं, ए हिशाम, ख्याल रखो कि अपने दिल को खुदा के तख्वे का घर बना लो, अपने दिल को खुदा के तख्वे का पायटी का घर बना लो, और ये ख्याल रखो कि दुनियावी ख्वाहिशात का घर ना बनने पाए, कि बेशक जो दुनिया से बेपनाह लगाव लगाता है वो ही दुनिया की आने वाली परेशानियों पर बहुत ज्यादा गमजदा हो जाता है। लिहाजा मोमिनात, जो दुनिया की हमारे सामने दुनियावी परेशानियां हैं, इसके सामने, इस बात के सामने एक बहुत इंटरेस्टिंग हदीस है। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि खुवते हाफजा कमजोर होने की, मेमोरी कमजोर होने की एक बड़ी वजह यह भी है कि इंसान किसी दुनियावी गम पर, यानी जो लॉस आपने दुनिया में उठाया हो, उस पर बहुत ज्यादा गमजदा हो जाता है। आपने कुछ पैसे खो दिए, आपसे कोई दौलत छिन गई, आपको आपने एक, जैसे लोग मानते हैं अमूमन कि सोना खो जाना बदकिस्मती की निशानी होता है, कुछ टैबूज हमारी सोसाइटी में इस तरह के हैं जो अक्ल के मेयार पे कहीं सही नहीं बैठते हैं, लिहाजा उस पर ज्यादा गमगीन होना इंसान को, इंसान के खुवते हाफजा को कम कर देता है। लिहाजा अल्लाह ने इमामत के जरिए मोमिनात एक जरिया बनाया है कि दुनिया से हमारा लगाव कम होना चाहिए। ये दुनिया, इमाम ने क्या फरमाया है कि रोशनी की तरह है दीन, कि तुम अगर उसे आगे रखोगे और दुनिया परछाई है, दुनिया पीछे चली जाएगी और तुम्हें फॉलो करेगी।
और अगर तुमने दीन को पीछे रख दिया तो दुनिया परछाई है, वो तुमसे आगे भागेगी और दीन तो तुमने पीछे छोड़ ही दिया है। लिहाजा मोमिनात दोनों को देखिए, इमाम मूसे काजम अलैहिस्सलाम वही बता रहे हैं जो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने बताया कि जो अल्लाह से लगाव लगाता है वो दुनिया के लॉसेस पर ज्यादा गमजदा नहीं होता है। एक मेंटल हेल्थ के लिए जो चीज जो हमारे जहन को सुकून दे सके वो एक बात है, लेकिन मैं खुद पर्सनली इस बात पर यकीन नहीं रखती हूँ कि इंसान अपने गम को इतना ज्यादा छुपा ले कि वो खुद जहनी मरीज हो जाए। बेशक हमारे पास आयमे अथार अलैहिस्सलाम का, मासूमीन अलैहिस्सलाम का हमारे पास दुआएं मौजूद हैं और हमारे पास जराए मौजूद हैं कि हम उन तक पहुंच सकते हैं। तो किस तरह मौजूद हैं? इमाम मूसा काजम अलैहिस्सलाम 55 इयर्स की जिंदगी उन्होंने गुजारी, 35 इयर्स इमाम ने इमामत की है, 14 साल इमाम ने कैद में गुजारी है जिसमें हालत कैद में ही इमाम को शहीद भी किया गया, और इमाम ने सिर्फ उसी अमल से ये जाहिर किया है कि किस तरह अल्लाह से राबता करके इंसान अपने जहन को भी सुकून पहुंचा सकता है मोमिनात। और इमाम ने जो दूसरों के हक में दुआएं की हैं या दुआएं मांगी हैं वो इतनी जल्दी कबूल हुआ करती थी कि इमाम को बाबुल हवाइज का लकब दे दिया गया। और तारीख में जो देखिए टाइटल हर किसी को नहीं दिया जाता है, मासूमीन असम सब बाबुल हवाइज हैं लेकिन टाइटल सिर्फ तीन के पास है। देखो आप उनकी फिक्र ना करो, इमाम मुस्तफा काजिम इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलाम, जनाब अली असगर अलैहिस्सलाम और जनाब मौला अब्बास अलैहिस्सलाम, सिर्फ इन तीन को ही बाबुल हवाइज का टाइटल मिला है, यानी हाजात बर आने का बाब, यानी जिस दर से हाजतें बर आती हैं। तो मोमिनात एक ऐसे इमाम जिनकी सिर्फ जबान कुछ कह दे और कबूल हो जाए, जब ऐसे इमाम कुछ कह रहे हैं, एक मासूम की जबान जब कुछ कह रही तो वो हमारे लिए काबिल तदब्बुर होनी चाहिए। दूसरी बात, इमाम ये फरमाते हैं, सलवात का सहारा दीजिए आगे बढ़ते हैं, ऐ लोगों ऐसा ना हो जाए कि तुम अल्लाह की इबादत तो करो, यानी अल्लाह को अपने मासूमीन को अपने घर तक आने का जरिया तो बनाओ, लेकिन ऐसा ना हो कि यही ऐसे कुछ काम भी कर जाओ कि इसी तरीके से दीन से हम अलग भी हो जाएं। यानी ऐसी छलनी में नहीं चीज को छानना कि एक तरफ हमने डाला हो लेकिन एक तरफ से सारा सवाब निकल भी जाए। तो ये कैसे मुमकिन है? जब इमाम को बहुत सारे लोग आए इमाम के चाहने वाले जिन्होंने इमाम को रिहा करवाना चाहा, इमाम को जब एक बार रिहा करवा के बगदाद लाया गया, बहुत पुरकशीदा मकान में रखा गया जहां बहुत सारी रोशनी आती थी जो इमाम को मयसर नहीं थी, कैद खाने में बहुत हवादार घर था, लेकिन और चाहने वाले ने कहा, ए इमाम आपको तो यहाँ आके अच्छा लग रहा होगा। इमाम ने कहा तुमने कैसे सोच लिया कि अच्छा लग रहा है? कि इमाम कैदखाना तो बहुत छोटा था, तंग था, हवा नहीं आती थी। तो इमाम फरमाते हैं कि हमारे लिए जहां पर खुदा की इबादत करना बेहतर है वो कैदखाना उस आजादी से बेहतर है जहां खुदा की नाफरमानी की जाए। नाफरमानी कैसे मोमिनात? ये इमाम जो बगदाद, शहर बगदाद था उस वक्त में बहुत डेवलप्ड सिटी हुआ करता था, जैसे अब टोक्यो, पेरिस, यूरोप कह लीजिए। और जैसे ही कोई सिटी डेवलप होता है यानी वहां म्यूजिक और गिना मौजूद होता है,
हर वक्त मुसलसल वहां म्यूजिक और गना बजने की आवाजें आया करती थी और इमाम को ये चीज सख्त नापसंद थी। तो इमाम ने आजादी जिसमें नाफरमानी हो खुदा की उसको तरजीह नहीं दी और कैद खाने को तरजीह दी है। इमाम का एक और टाइटल था काजिम। सबने सुना है काजिम यानी जो अपने गुस्से को पी जाए उसे काजिम कहते हैं। और एक और टाइटल था जैनुल मुतहज्जिदीन यानी द ग्रेटेस्ट वर्शिपर, सबसे बेहतरीन जो जीनत हो मुतहज्जिदीन करने वालों की यानी इबादत करने वालों की। तो ये कुछ टाइटल्स थे इमाम के। और इमाम ने वो अखलाक मोमिनात बच्चों के लिए खास तौर से कि 14 साल कैद में रहकर इमाम ने हारून रशीद ने जो पॉइजन देकर इमाम को कत्ल किया है शहीद किया है किस लिए किया है उसका एक रीजन था। कैद में रखा कुछ सालों बाद रिलीज कर सकता था लेकिन इसलिए कि बहुत सारे जालिमीन को भेजा, जालिम से जालिम इंसान भेजता था लेकिन इमाम उसके रवैये को तब्दील कर दिया करते थे। इमाम उसे अखलाक सिखा दिया करते थे, अपने इल्म से अपनी इबादत से अखलाक सिखाया करते थे। और फिलॉसफी थियोलॉजी साइंसेस में भी सिक्स इमाम ने जो घर एक यूनिवर्सिटी कायम की थी उसको इमाम ने एक इमाम दूसरे इमाम की रिस्पॉन्सिबिलिटी संभालता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इमाम की टीचिंग से बहुत सारी बुक्स भी लिखी हैं। लिहाजा हर लिहाज से आवर इमाम हु वाज केज्ड फॉर 14 इयर्स उन्होंने हर लिहाज से एक बेहतरीन एग्जांपल दिया है हमारे लिए और शुक्र किया है। यहाँ हम बड़े घरों में रहकर तो अल्लाह से लड़ाई रखते हैं, वहां मेरे इमाम ने कैद में रहकर लोगों को तब्दील भी किया और अपने अखलाक से अल्लाह का शुक्र भी अदा किया। सलवात पढ़ी मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। मोहतरम सामईन वक्त लगभग मैं ज्यादा एक टॉपिक को खींचने की आदी नहीं हूँ क्योंकि इस टॉपिक पर इमाम की जिंदगी है इस पर तो बहुत बात की जा सकती है। मसाइब की मंजिल तक आती हूँ जिसमें भी इमाम के बारे में बताना चाहूंगी कि जिस इमाम ने यूनिवर्सिटी कायम की उनके बेटे ने उस यूनिवर्सिटी का काम आगे ले जा आगे लेकर गए लेकिन उस वक्त उस दौर के शियों में इतनी हिम्मत नहीं थी कि अपने इमाम का दफा कर सकें। कैद कर लिया गया लेकिन शिया तब भी खामोश थे। हारून रशीद ने बगावत में कैद रखा कि शियों का पैगाम आगे ना जाने जा सके। तब भी इमाम ने इतना इल्म लोगों को दे दिया कि 49 बुक्स तो सिर्फ एक ऑथर ने मुझे याद है सिर्फ एक ऑथर ने इमाम की टीचिंग से लिख दी थी। मोमिनात अब जो कैद खाना था हम कैद खाने का क्या तस्वुर करते हैं? हम सुनते हैं आज की जेल्स हैं खुशादा होती हैं। नहीं, ऐसा कैद खाना था कि अगर एक इंसान एक आम कद का अरब इंसान उस वक्त में अगर खड़ा हो जाए तो उसे झुकने की जरूरत पड़े। आप तसव्वुर कीजिए क्या आप एक घंटा भी ऐसी जगह ठहर सकते हैं कि जहां आपको बेंड होना पड़े या आप ठीक से खड़े ना हो सके। इमाम ने 14 साल ऐसी कैद में गुजारा है मोमिनात, 14 साल एक कम अरसा नहीं होता है। और इतना इतना ज्यादा तंग कि अगर फैल कर लेटना चाहते थे तो लेट नहीं पाते थे। और खाने के लिए क्या गिजा के बतौर पर क्या दो जौ की रोटी, सिर्फ एक वक्त खाना आता था, सिर्फ दो जौ की रोटी जिसमें जौ कम और कंकर ज्यादा हुआ करते थे। इमाम इतने नातवा हो गए थे, इतने कमजोर हो गए थे कि एक बार इमाम से कोई मुलाकात करने आया, रोशनी दी गई कमरे में तो कहता है कि यहाँ मुझे कोई नजर नहीं आता है। कैद खाने का जो बाशिंदा था वो कहता है कि ये जो तुम्हें नीचे चादर पड़ी हुई नजर आ रही है इसके नीचे तुम्हारा इमाम मौजूद है। मेरे इमाम इतने कमजोर हो गए थे। बीवियों 14 साल ऐसी कैद खाने में रहना आसान नहीं है।
लगातार मुसलसल मेरे इमाम अल्लाह से गुफ्तगु करते रहते थे, ऐ परवरदिगार मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने मुझे ऐसी जगह दी है जहां मैं तेरी सुकून से इबादत कर सकता हूँ। मोमिनात, ऐसा खैरखाना जिसमें ना हवा आती थी ना धूप का एक जर्रा इमाम तक पहुंचता था, इसमें इमाम ने जिंदगी गुजारी है 14 साल तक, और जिस हालत में मारा है हारून रशीद ने जब 14 साल पूरे हुए, जहर देकर इमाम को रात की तारीकी में बगदाद के पुल पर डाल दिया। बहुत ही सख्त मंजिल है मसाइब की कि वक्त के इमाम, शियों के इमाम कमजोर हालत में बिना कफन के, बेगोरो कफन बगदाद के पुल पर जहां लोगों की आमदो रफ्त होती है, वहां कुचलने के लिए घोड़ों के टापों से मल जाने के लिए छोड़ दिया गया। बीवियों, लेकिन ये खुदा का मौजजा था कि आने वाले शहर में उस जगह घोड़े रुक गए, जाने वाले वहां से जा नहीं पाए, लोग एक दूसरे पर गुस्सा करने लगे, तुम्हारी सवारी आगे क्यों नहीं बढ़ती, तुम्हारी सवारी आगे क्यों नहीं बढ़ती है। जब उतर कर देखा तो देखा उनके वक्त के इमाम पे गोरो कफन पुल पर लेटे हैं। फिर आहो पुका होने लगी और इमाम को शहर में ले जाकर गुस्ल कफन दिया गया। मैं कहती हूँ ऐ मेरे इमाम, आपके ऊपर मजलूम, आपके ऊपर जुल्म का पहाड़ ढाया गया, लेकिन कर्बला में आकर जैनब के जज्बात देखिएगा। जब कर्बला से रवा हो रही थी, मेरी शहजादी एक दर्दनाक जुमला बोलती है, ऐ भाई हुसैन, ये वो जैनब है कि जिसने हसन के लाश से तीर निकाले हैं, ये वो जैनब है जिसने बाबा अली के हाथों में अटकड़ियां और बेड़ियां देखी है जब बीबी फातिमा पर जुल्म हो रहा था। ऐ हुसैन, ये वो जैनब है जिसने बाबा का लाश तीर लगकर घर आते देखा है, बाबा को 3 दिन जहर में तड़पते देखा है, लेकिन जैनब मजबूर है मेरे भाई, अगर हाथों में रतन ना होती, पैरों में पेड़िया ना होती, तो ऐ भाई हुसैन मैं तुझे कफन जरूर देती। बीबियों का अपना चला है, बीबी रब आपको तलाशा जाने लगा, देखा बीबी बीबी मेरा बाप जो है सहरा की गर्द रेत गर्म रेत पर बैठी हुई है। ऐ जैनब, तुम्हारा शौहर मदीना में है, लेकिन मैंने अपना शौहर भी, मेरा शौहर भी मर गया, मेरे बच्चे भी यहाँ दफन हो गए, मैं किसके सहारे जाऊंगी। बीबी मेरा बाप आती है, कहती है ऐ मेरे वालियो वारिस, मैं वादा करती हूँ जब तक जिंदा रहूंगी ठंडा पानी नहीं पीऊंगी। हर तरफ एक घोराम बपा था। ऐ मेरी बीबी, हम आपको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पुरसा भी देते हैं और अपने साथ भी इमाम का पुरसा भी देते हैं जिन्होंने हमारे लिए सब कुछ किया, लेकिन हम मजबूर हैं, हम नादान हैं कि हम आपका वादा पूरा नहीं कर सके, हमारी नस्लों को ऐसा बना दे कि हम आपके सामने कयाम रोज़े कयामत सुरखुरू हो सके। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सारे आलम हमारे इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा। आमीन। ऐ परवरदिगार आलम, हमें इस काबिल और लायक बना कि हम अपने इमाम की नुसरत कर सकें। ऐ मेरे परवरदिगार आलम, हम बहक मोहम्मद वाले मोहम्मद, हमें हमारी सारी ख्वातीन को बापर्दा रहने की कुव्वत अता फरमा। ऐ परवरदिगार आलम, हमारे तमाम बच्चों को इल्म की रोशनी से आशना फरमा और उन्हें इस्लाम को तदब्बुर और तफक्कुर करने की सलाहियत अता फरमा। इलाही आमीन। मातम हुसैन। या हुसैन।
और सुगरा का उठाएगा जनाजा भैया, कौन सुगरा का उठाएगा जनाजा भैया, अरे घुट के मर जाए जो फुरकात में मरीजा भैया, कौन सुगरा का उठाएगा जनाजा भैया, कौन सुगरा का उठाएगा जनाजा भैया, मेरे बाबा से सिफारिश नहीं करता कोई, चाहे वाला से गुजारिश नहीं करता कोई, सब को ले जाते हैं जुज फातिमा सुगरा भैया, कौन सुगरा का उठा एगा जनाजा भैया, कौन सुगरा का उठा एगा जनाजा भैया, अपनी बीमार बहन को न रुलाओ अकबर, हाल बाबा को मेरा जा के बताओ अकबर, अरे आपकी बात नहीं टालते मौला भैया, कौन सुगरा का उठा एगा जनाजा भैया, मेरी मासूम सकीना ने ये फरमाया है, मेरी मासूम सकीना ने ये फरमाया है, नन्हे असगर कभी तेरे में नाम आया है, अरे बस नहीं है तो फकत नाम हमारा भैया, कौन सुगरा का उठा एगा जनाजा भैया, सर झुकाए हुए चुपचाप खड़े हो अकबर, और उधर वाके सफर बांध चुके हैं सरवर, तुम ही बाबा से कहो जाके खुदारा भैया, कौन सुगरा का उठा एगा जनाजा भैया, करबला का है इरादा यही सब कहते हैं, अरे करबला का है इरादा यही सब कहते हैं, वो जमीन ठीक नहीं है ले अरब कहते हैं, अरे डर है घिर जाए मुसीबत में न बाबा भैया, कौन सुगरा का उठा एगा जनाजा भैया, चाहे वाला की चहेती दुलारी हूँ मैं, पर ये अलग बात के तकदीर की मारी हूँ मैं, मेरे बाबा को मुसी
उकबत से बचाना भैया, कौन सुगरा का उठा एगा जनाजा भैया, अरे घुट के मर जा ए जो पुल पत में मरीजा भैया, कौन सुगरा का उठा के गजनाजा भैया, सैन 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 या सैन या सैन या सैन सैन या हुसैन सैयदी मौला सैयदी मौला सैयदी मौला अस्सलाम अलैका या मूसे काजिम अस्सलाम अलैका या मूसे काजिम सैयदी मौला يابن الزهراء يا موسى ابن جعفر يابن الزهراء يا موسى ابن جعفر باب الهوائج يا موسى ابن جعفر سيدي مولا سيدي مولا سيدي مولا कैसा कैदी है कि मरने पे भी आजाद नहीं, कैसी गुर्बत है कि नाजे पे भी फरियाद नहीं, मेरे मौला पे हुई कौन सी बेदाद नहीं, हाय नजदीक कोई रोने को औलाद नहीं, बेकसो तन्हा या मूसब ने जाफर सैयदी मौला सैयदी मौला सैयदी मौला सैयदी मौला मलकाए कुम का पदर वाली ए मशहद का पदर सीरते मुस्तफा भी वारिसे हौजे कौसर हाय मजलूमी जनाजा है सरे राहे गुजर जबकि मौजूद है रोने को पिसर और दोक्तर पुल पे थलाशा या मूसब ने जाफर यबन जहरा या मूसब ने जाफर यबन जहरा या मूसब ने जाफर सैयदी मौला सैयदी मौला सैयदी मौला कैद में 14 बरस कैसे गुजारे होंगे सूरत अश्क मुसल्ले पे सितारे होंगे तो को जंजीर भला किसने उतारे होंगे हमजदा अर्श पे कुरान के पारे होंगे कैसे दूं पुरसाया मूसब ने जाफर यबन जहरा या मूसब ने जाफर यबन जहरा या मूसब ने जाफर सैयदी मौला सैयदी मौला सैयदी मौला कैद तन्हाई थी और मूसी काजिम मौला खत्म बीनाई थी और मूसी काजिम मौला सितम आराई थी और मूसी काजिम मौला मौत घबराई थी और मूसी काजिम मौला वक्त कड़ा था या मूसब ने जाफर यबन जहरा या मूसब ने जाफर यबन जहरा या मूसब ने जाफर सैयदी मौला सैयदी मौला सैयदी मौला कसरते सजदाए गर्दी से बदन आपका था लोग कहते थे मुसल्ले पे है कपड़ा सा पड़ा पर कजा हो न सका वक्त शहादत सजदा दम बदम आती रही अर्श से आवाज खुदा देर न कर आया मूसब ने जाफर यबन जहरा या मूसब ने जाफर सैयदी मौला सैयदी मौला सैयदी मौला हाकिम वक्त ने कैसा ये सितम ढाया है कब्र में मादर हसनैन को तड़पाया है जहर खुरमों में मेरे मौला को दिलवाया है
जसद पाक को मजदूरों से उठवाया है। रोती थी जहरा या मुसब ने जाफर, यबन जहरा या मुसब ने जाफर, यबन जहरा या मुसब ने जाफर। सैयदी मौला सैयदी मौला सैयदी मौला, कोई ऐसा न था मैयत को कफन पहनाए, मशदो कुम में कोई जाके खबर पहुंचाए, रोने वाले न थे मजदूर जनाजा लाए, गिरिया करने को जनाजे पे परिंदे आए। आसमा रोया मुसब ने जाफर, यबन जहरा या मुसब ने जाफर, यबन जहरा या मुसब ने जाफर। सैयदी मौला सैयदी मौला सैयदी मौला, इब्ने जाफर न असीरी पे सितम पर रोए, तौब पर रोए न जंजीरे कदम पर रोए, हाँ अगर रोए तो बस शाहे उमम पर रोए, अपने जद आबिदे बीमार के गम पर रोए। पढ़ते थे नोहा या मुसब ने जाफर, यबन जहरा या मुसब ने जाफर, यबन जहरा या मुसब ने जाफर। सैयदी मौला सैयदी मौला सैयदी मौला, ते रहते थे शहे कर्बो बला के गम में, बंदगी से हुए फारिग तो रहे मातम में, अकबरो कासिम अब्बास थे चश्मे लम्बे, सांस की दूरियां टूटी है इसी आलम में। या मेरे मौला या मुसब ने जाफर, यबन जहरा या मुसब ने जाफर, यबन जहरा या मुसब ने जाफर। सैयदी मौला सैयदी मौला सैयदी मौला, अस्सलाम है मेरे मजलूम गरीबुल गुरबा, अस्सलाम है रसन व जोर में पाबंद जफा, अस्सलाम है शरफ़ बाग़ हवाइज मौला, अलविदा सरवर और रेहान के मौला आका। देते हैं पुरसा या मुसब ने जाफर, यबन जहरा या मुसब ने जाफर, यबन जहरा या मुसब ने जाफर। सैयदी मौला सैयदी मौला सैयदी मौला, या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन। Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu alayka ya Musa ibn Jafar, assalamu alayka ya bab al hawaij, assalamu alayka ya ibn Rasulillah, assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh, السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن السيد الوسيين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين، السلام عليك ورحمة الله وبركاته، السلام عليك وعلى جدك وأبيك، السلام عليك وعلى أمك وأخيك، السلام عليك وعلى مستشهدين جميعا معك ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس وأنيس النفوس، يا أيها المدفون بأرض طوس، الرزا المرتزى الرازي بالقدر والقضاء، السلطان العربي والعجم يا أبا الحسن يا علي ابن موسى الرزا، روحي وجسمي لك الفدا ورحمة الله وبركاته.
السلام عليك يا صاحب الأسر والزمان ألمان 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 من فتنة الزمان السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا مزهر الإيمان السلام عليك يا إمام زماننا هذا أجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وزهورك وجعلنا من أنصارك وآوانك أجمعين ورحمة الله وبركاته तो नारे सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। एक छोटी सी दुआ है माह रजब की जो आप सबके साथ पढ़ना चाहती हूँ, बहुत छोटी सी दुआ है, बिल्कुल वक्त नहीं लगेगा, तो मैं वो आप सबके साथ पढ़ना चाहती हूँ। खुदा हम सबको इस महीने की बरकात को हासिल करने की तौफीक इनायत फरमाए। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا من يملك حوائج السائلين ويعلم ضمير الصامتين لكل مسألة منك سمع حاضر واجب عتيد اللهم ومواعيدك الصادقة وإياديك الفاضلة ورحمتك الواسعة فأسألك أن تسلي على محمد وآل محمد وأن تقضي حوائجي للدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد باقی محمد و آل محمد بارِ لاہا۔ یہ جو ذکر ہم نے یہاں پر کیا، یہ سب جو دعائیں ہم نے یہاں پر پڑھی، جو ہم نے تلاوت قرآن کریم کی، آپ سمرین کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ آپ نے ہینڈ ریز کیا ہے۔ جو ہم نے یہاں پر دعائیں پڑھی، جو بھی ذکر کیا بحق محمد و آل محمد، اس کا اجر و ثواب ہمارے مرحومین تک پہنچے۔ یقیناً انسان ایک بار اس دنیا سے گزر جاتا ہے تو پھر وہ اپنے لیے کچھ نہیں کر سکتا ہے۔ بار الہ ہم نے یہاں پر جو بھی ذکر کیا اس میں سے جو بھی قبول کیا تو نے، امید یہ ہے کہ تو نے سب قبول کیا ہے، تو پروردگار عالم اس کا اجر و ثواب اہل بیت اطہار تک پہنچاتے، اور اس سے جو ثواب حاصل ہو وہ ہم تمام حاضرین مجلس، بانی مجلس اور تمام اہل بیت کے چاہنے والوں کے مرحومین تک پہنچاتے ہیں۔ اور اس کے بعد خدا سے دعا ہے، ہماری بہن ہنا صاحبہ نے اتنی بہترین طریقے سے دعا کروائی ہے پہلے بھی، اور بس دو تین دعائیں اور کی اور اپنی بات کو ختم کیا کہ پروردگار یہ جو موذی مرض دنیا میں پھیلا ہوا اور اس کے جیسے جتنے امراض ہیں ان سے تمام انسانیت کو محفوظ رکھ، تمام نہ صرف مسلمان بلکہ تمام انسانیت کو محفوظ رکھ۔ بارِ الہ تیرا نمائندہ پردہ غیب میں ہے اور انسانیت تکلیف میں ہے اس کے نہ ہونے کی وجہ سے، جلد از جلد ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تاجیل فرما اور ہم کو ان کے امان اور انصار میں شمار فرما۔ ہم وہ ان لوگوں میں سے ہوں جو ان کی حکومت سے راضی اور خوش اور ان کا ساتھ دینے والوں میں سے ہوں۔ بارِ الہ جہاں بھی لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کر دے، جو غریب ہیں ان کی غربت کو دور کر دے، جو مسکین ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کر دے، جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ اور عاجلہ عطا فرما دے، جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا کر دے، جن کا روزگار تنگ ہے اس میں وسعت عطا کر دے، جو بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد کر دے، جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک اور صالح کر دے، انہیں امام کے ساتھیوں میں شامل ہونے کی توفیق عنایت فرما دے۔ بار الہ حاضرین مجلس، بانی مجلس اور تمام مومنین اور مومنات نہ جانے کتنی حاجتیں اپنے دل میں رکھتے ہوں گے، یقیناً تیرے علاوہ کوئی نہیں جو ان حاجتوں کو جانتا ہو، ان دعاؤں کو جانتا ہو، ان خواہشات کو جانتا ہو۔ بارِ الہ اپنے بے کراں اور بے پناہ خزانے سے جو کبھی کم نہیں ہوتا، جس میں دینے سے کبھی کمی نہیں آتی ہے، پروردگار سب کی دلی حاجات کو پورا فرما دے، دعاؤں کو قبول فرما دے۔ بارِ الہ ہمارے ان گناہوں کو معاف کر دے جن کی وجہ سے ہماری دعائیں تجھ تک پہنچتی نہیں ہیں، جن کی وجہ سے برکتیں نازل نہیں ہوتی، جن کی وجہ سے نعمتیں چھین لی جاتی ہیں، ان تمام گناہوں کو معاف کر دے اور ہمیں توفیق دے کہ ہم ماہ رجب، ماہ شعبان اور ماہ رمضان کی فضیلتوں کو حاصل کر سکیں، اور اس کے بعد ہم ان لوگوں میں سے ہوں جو تیرے
जिन्होंने तेरी मर्जी को हासिल कर लिया है, जिन्होंने तुझको राजी कर लिया है। बारे लाहा तू वैसा ही रब है जैसा हम चाहते हैं, हमें वैसा बंदा बना दे जैसा तू चाहता है। तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। नारे सलवात اللهم صل على محمد وعلى فرجهم। और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मजलिस में शिरकत की, तमाम पढ़ने वालों का और तमाम शामिल होने वालों का। मैं तो सिर्फ जबान से शुक्रिया अदा कर सकती हूँ, लेकिन करीम है जो यकीनन अता करने वाला है। जो जिन्होंने भी यहाँ पे शिरकत की है, खुदा उनको अज़ग़ैब अता फरमाए और उनके हर अमल को कबूल फरमाए इंशाल्लाह।